temperature and pressure, they start what converting into natural gas or petrol, natural gas, sir. Different forms. So always studied. Okay, now just a minute. Take me down. I'm not able to see my that PDF. Okay, now on the screen. Now you are able to see PDF of coal and petroleum. Yes, sir. Yes, sir. So yes, sir. Coal was there. Coal tar was there, and coal gas was there. Coal tar. Yes. Coal gas was there. Yes, beta Shlok. Okay, coal kaise bane the? Siddhi, can you explain Siddhi? Ayush, Aradhya, can you explain me how does the coal formation took place? Aradhya. Volcanic eruptions. Yeah, beta, pardon, what you said? Volcanic eruptions. Nahi beta. Sir, can I tell? Heat and pressure. Pressure is the sir. Point. Pressure. Okay, I want just answer from Anubhav Singh. Anubhav, Saksham, and Niteshri. Anubhav, Saksham, and Niteshri. Come on the screen. Unmute yourself. I'm waiting for you. Saksham, Niteshri. Yeah, Anubhav. Yes, sir. Beta, coal tar. Coal tar is related to something, dyes or shampoos also. So, coal tar kab banta hai? I gave you the example of that. कोल तार कब बनता है सक्षम या हिमांशी सर कैन आई आस्क अ क्वेश्चन सर जस्ट वेट ओके बेटा ओके एनीवन आराध्या अजरा अजरा कैन यू टेल मी कोल कैसे बनता है या फिर कोल से कोक कैसे बनता है या कोक से कोल तार कैसे बनता है सर व्हेन कोल इज सर व्हेन कोल इज इन हीट एंड प्रेशर कोक ओके कोक इज इट इज फॉर्मिंग इट इज फॉर्मड इन कोक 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 का यूजेस क्या है एनीवन कोक का कहां यूजेस होता है मैन्युफैक्चरिंग ओके एज अ सर एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स एंड मैन्युफैक्चरिंग या गुड पॉइंट एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स में भी काम आता है एंड सिमिलरली इट कम्स इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील आल्सो वहां पे काम आता है अच्छा कोल को हीट करेंगे तो क्या बनेगा वेरी गुड यू सेड इट वेरी गुड एग्जैक्ट पॉइंट कोक बनेगा कोक कहाँ पे यूज होता है एनीवन कोक कहाँ पे सर मैन्युफैक्चर ऑफ स्टील मैन्युफैक्चर ऑफ स्टील एंड एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स ओके इट इज यूज्ड इन द कुकिंग पर्पस आल्सो वेरी गुड यू सेड दैट पॉइंट एग्जैक्टली परफेक्ट यू सेड इट वाज व्हाट मृणाली गुड पॉइंट ओके I tell me, I told you one condition, whenever I'm heating a coal at a specific temperature, somebody asked me that day, it is 600 to 800 degrees Celsius. I'm not getting the name, but somebody asked me, what is the temperature required? It is 600 to 800 degrees Celsius. When I'm heating the coal, it is getting converted into coal tar. Coal tar, you know, coal tar, aapne kabhi damar ke road bante ho, dekhe hai kya aap log? Yes, sir. Yes, sir. Wo jo element hai, wo jisse bana hai, usse coal tar hi bolte hai. Usse hum log kya kehte hai, beta? Coal tar. Achha, mera ek sawal hai. Question is to everyone. Okay, my question is to Rajashree and Pranjal. Rajashree, Pranjal, unmute yourself. Yes, sir. मेरा question ये है बेटा, जो cement के road है and damar के road जो road रहते हैं, means those things which are made from coal tar and other thing which is made from cement, which quality of material is very good? Either coal tar material or cement, and why? Cement. Cement. Why? Yes, sir. Sir, it's more durable. Bhavan? Yeah, Bhavan? Yeah, sir. It's harder. It's harder. Lekin, beta, kisi ka accident hoga toh, bahut zyada accident hoga toh, there will be no chances to survive for him. Then, Ashi? Yes. Good point. He said good point. Sir, coal tar will be, sir, helpful, sir. And, sir, the cement rocks are, sir, really slippery. Also. Okay, cement. Okay, Siddhi?
अमया यस सर या ध्रुविका एनी पॉइंट यस सर या सिद्धि सिद्धि डाम हम लोगों के जो रोड्स है वो कौन से अच्छे रोड रहते हैं सीमेंट रोड अच्छे रहते हैं कि या फिर डामर रोड अच्छे रहते हैं सर पोलतार बिकॉज़ इट डामर रोड या अमया जस्ट वेट अमया वेट या सिद्धि डामर रोड व्हाई व्हाट इज द रीजन बिकॉज़ इट इज नॉट स्लिपरी ओके स्लिपरी आई डिड द पॉइंट स्लिपरी ओके अनदर पॉइंट अनदर पॉइंट It can be the roads have friction. Friction, yeah, good point. Exactly, great, good point. Friction is the important role there. Yeah, another point. Waiting for others to answer. Elf have answered that question. Boys, I'm waiting for the boys. Come on, Sanskar, Brunali. Yes, sir. Any point from your side? No. Saransh. Hello. Hello. Yes, beta. Roads can be destroyed easier than the rubber roads. Okay, okay. So okay. If I'm not wrong, I have heard that the coal tar is also eco-friendly. Okay, eco-friendly. Hello, okay. Sir. Yes, can absorb water. Sir, cement. If we make cement road, it also increases the temperature. So less maintenance. Achha, why then India is following the philosophy of making cement road then? Sir, because the damper roads aren't durable. And sir, like there are many holes that are like that. Okay, I'll tell you the reason. Listen it carefully. First reason was related to friction. Okay, I accept that it's friction. It is better in coal tar roads, not in cement roads. Okay, they are a little bit slippery also. The first and important point was the cost. Cost. Okay, now in making of coal tar, it was a huge process and heavy process. First thing. Second thing, you know, you need to prepare roads every year or after 3 to 4 years. There is no need to prepare cement roads. After 4 years or 5 years, they are having a durability of almost 10 to 15 years. Yeah, there may be cracks in both the cases, coal tar and cement road. But the government focused that less money we should spend and we should gain maximum benefits. That's why they have went for cement road. And why it is related to our topic? Because they can ask you related to coal tar. Since coal tar is being used for making roads, why government is following to making cement roads? Okay. And one more definition I forgot to tell you that day. Coal is consisting of 90% or maximum more than 60% carbon. And the process of conversion of that dead vegetation means it consider both plants and animals. Plants and animals. Therefore, it is called as carbonization. Just make a note of it. And this it was used and the remains of the vegetation was also called as fossil fuels. Make a note of it. Okay. Coming to the topic, coal tar. Just have you seen coal tar? आप लोग के घर पे जो डैडी मम्मी या जो भी जितने भी लोग रहते हैं वो बालों पे लगाते हैं आप लोग डाई लगाते हैं डाई क्यों लगाते हैं जब सफेद बाल हो जाते हैं तो डाई लगाते हैं वो डाई किससे बनता है इससे ही बनता है जैसे हम लोग सिंथेटिक डाइज बोलते हैं इवन परफ्यूम्स इवन एक्सप्लोसिव इवन ड्रग्स यू नो वो हम लोग के बम मतलब लक्ष्मी बम आते हैं दिवाली के टाइम पेज नंबर 58. Thank you, sir. Okay. Now see, आप लोगों ने लक्ष्मी बम अलग अलग बम देखे होंगे दिवाली के टाइम पे जो आते हैं सो ऑलमोस्ट इट इज यूज ऑल्सो देर ऑल्सो आपने देखिए क्या वो जब उड़ता है हवे में तो पूरा गिरता है वहां पे या ऑल्सो इन पेंट्स वेरी वेरी गुड पॉइंट वेरी गुड परफेक्ट पॉइंट इवन इन रूफिंग मटेरियल्स एंड इवन नेफ्थलीन बॉल्स में भी यूज होता है वो टू रिपेल मॉथ्स एंड अदर इंसेक्ट्स हम लोग रखते हैं ताकि वो इंसेक्ट्स ना आए या मॉथ्स ना आए ओके मॉथ्स यू नो वॉट इज मॉथ्स Yes, sir. Yes, sir. They are just like the flies. Yeah. Sir, coming to the coal gas. Coal gas. देखो मेरे पास coal था. Coal से coke बनाए. Shown the picture and the difference between coal and coke. वो तो मैंने I told you the difference also. And that day कौन heavy होता है, कौन lighter होता है, कैसा दिखता है, कैसा दिखता है. So coal gas is obtained जब मैं coke है ना coke. इसे हम लोग जब burn करना start करते हैं तो coal gas बनता है. तो सर ये coke कहाँ जाता है? ये coke मेरा जाता है industries में. आपके school के सामने में एक बड़ा सा plant है. What is the name of that? Which is used for thermal power.
थर्मल पावर स्टेशन, उस थर्मल पावर स्टेशन रिमेम्बर जो कोल माइंस रहते हैं, कोल माइंस दे आर हैविंग डिपॉजिट्स ऑफ कोल एंड दिस डिपॉजिट्स ऑफ कोल सम ऑफ द पार्ट इज सेंड टू द थर्मल पावर स्टेशन ओके सम ऑफ द पार्ट इज सेंड टू इंडस्ट्रीज डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज फॉर व्हाट दैट इज फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स ओके एंड पता है आपको बहुत अच्छी एक चीज बताता हूँ ये ये जो थर्मल पावर स्टेशन है ना थर्मल पावर स्टेशन आपने कभी धुआं निकलते हो देखा है मैंने उसे पूछा था ये धुआं क्यों निकलता है पता है आपका जलती है या परफेक्ट पॉइंट या एनीवन या व्हाट यू सेड बेटा One at a time. Shlok, one at a time. Yes, Shlok, you say. You say it first. Sir, the steam from the boiler. That's the steam from the boiler. Exactly, great. Now, the thermal power station के अंदर में बहुत बड़े-बड़े units रहते हैं वहाँ पे. What happens? They give heat to coke. एंड कोक को हीट करने के बाद बहुत अमाउंट में हीट एनर्जी निकलती है बिकॉज इट इज एक्सोथर्मिक जब हीट एनर्जी निकलती है तो ये एनर्जी रिलीज होती है इन द फॉर्म ऑफ गैसेस नाउ वन मोर थिंग कोक पूरी तरीके से जलता नहीं है कुछ ना कुछ पार्ट रिमेनिंग रहता है जमीन पे यहाँ पे ऐसे पड़े रहता है ठीक है यही जो बीच में जो पड़ा रहता है ना जो जो आखिरी में वेस्ट और बचता है कोक को जलाने के बाद कुछ पार्ट में धुआं निकलेगा उससे इलेक्ट्रिसिटी बनेगी लेकिन जो रिमेनिंग पार्ट है ये पता है कहाँ जाता है यू नो ब्रिक्स ब्रिक्स मीन्स पता है ईटा होता है यू नो घर जिससे बने ये ब्रिक्स इससे बने रहते हैं ये ब्रिक्स इससे बनते हैं इसको लेके जाते हैं फैक्ट्रीज में या फिर जो छोटे छोटे यूनिट्स रहते हैं एंड इट इज ऑलमोस्ट सिचुएटेड आउट ऑफ द सिटीज नियर बाय टू विलेज एनी विलेज वहां पे वो जो ऐश बचता है कोक का उससे हमारे ब्रिक्स बनते हैं जिसे हम लोग ईटा कहते हैं इज इट क्लियर शो मी थम्स अप इफ यू अंडरस्टैंड यस बेटा सर हाउ दे कन्वर्ट द स्मॉल पार्टिकल्स इन बट मुझे एक बात बताओ डू यू नो हाउ टू मेक लड्डू और रोटी यस सर हम लोग छोटे छोटे पार्टिकल्स को क्या करते हैं कंपोजिट करते हैं ना पानी डाल के यस सर फिर उसको एक पर्टिकुलर शेप दे दो तो उस पर्टिकुलर शेप में बन सकता है वो स्ट्रक्चर यस सर यस सर अगर मुझे उसको सुखाना है ड्राई करना है सो व्हाट वी डू इसे हम लोग पंखे के नीचे सेपरेट में रख देंगे वेरी गुड दैट्स योर आंसर सर हीट एंड सर बिकॉज़ ऑफ हीट एंड प्रेशर सर हीट एंड प्रेशर डिड आई एक्सप्लेन दिस पार्ट ना पेट्रोलियम पेट्रोलियम वाला यस बेटा मृणाली यस सर सर पेट्रोलियम पार्ट वाज एक्सप्लेन सर यस बेटा वेट या मृणाली सर कोल Coal is made. Coke is made up of coal, and coal tar is made up of coke. Yes. Yeah. And sir, which of them takes about 3,000 to 7,000 pressure to be heated? Degree Celsius, na? Yes, sir. It's for coal tar. Coal tar. Okay, sir. See, it depend on the quality of coal because there are see if you see the different types of coal. Different bituminous there are different types of coal it depends on their quality whatever see do you know we are having a coal deposit in Nagpur you know what is the name of it you know WCL Western Coalfield Limited have you heard yes, about sir. yes sir WCL yes sir WCL yes sir Saurabh main dekho bahut dino se dhoond raha tha lekin aap aaj dikhe ho kahan the beta no sir sir main kal attend nahi kar paya aur sir parso maine attend kiya tha kal main nahi kar paya ठीक नहीं है आउट ऑफ स्टेशन अच्छा ओके सर आउट ऑफ स्टेशन था कल ओके मेरा एक क्वेश्चन है चलो लेट्स हैव अ क्वेश्चन लेट्स हैव अ डिस्कशन मुझे बताओ कोल डिपॉजिट्स कैसे पता चलते हैं कि ये एरिया में है कैन एनीवन टेल मी हाउ डू दे गेट टू नो एंड व्हिच इज व्हिच डिपार्टमेंट टेल्स यू दैट दे आर हैविंग अ कोल डिपॉजिट इन दैट पार्ट ऑफ महाराष्ट्र और दैट पार्ट ऑफ इंडिया यू कैन पुट इन द चैट बॉक्स आल्सो ओके इफ समवन इज स्पीकिंग यू आर नॉट गेटिंग द चांस टू स्पीक यू कैन पुट द मैसेज इन द चैट बॉक्स Just waiting for others to answer. Runali. Sir, they have special type of. Sir, they have special type of instruments.
Sir, they have exploration activities. Taking the soil texture after taking the yes. soil sir, by radiations also, sir. They find of radiations. Sir, they sir exploration drilling is also yeah. is in use. Good. Good. Sir, there are some of the instruments also made by scientists for finding like gold, metals, and etc. Okay. पहले जमाने में. Sir, I just heard आपको पता है अगर आपको नीचे देखना है जमीन में कुछ चीज गड़ी है तो आपको क्या करते हो उसको क्या करते हो आप डिग करते हो कि नहीं करते हो खोदते हो पहले जमाने में डिग कर करके ही पता करते थे कि कोयला है कि नहीं है फिर कुछ सालों बाद क्या किया उन्होंने आप पता है आपको पता है सॉइल का टेक्सचर चेंज होता रहता है जब हम लोग नीचे नीचे जाते हैं यस सर यस सर व्हाट इज ह्यूमस सर ह्यूमस क्ले एंड दैट्स ऑल सर सॉइल बी हॉरिजॉन सी हॉरिजॉन बेडरॉक या वेरी गुड बेडरॉक देयर आर मेनी लेयर्स ऑफ सॉइल आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ दैट एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट इज देयर वो एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट वालों ने टेक्निक निकाले बहुत सालों बाद अभी तो रेडिएशन के थ्रू पता कर सकते हैं ज्यादा कोई मतलब ना डिफिकल्ट नहीं है अर्लियर व्हाट दे यूज्ड टू डू कि जो बीच में जब ब्रिटिशर्स आए ब्रिटिशर्स के बाद जब इंडिया डेवलप होने लगा धीरे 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 वो लोग टेक्सचर के थ्रू और वो लोग पता है वो एक मतलब देखते थे अभी ड्रिलिंग करके आप कहते हैं बोरवेल हो गया आपके घर में बोरवेल होगा बोरवेल देखा आपने किसी ने ड्रिल करते हुए जब बोरवेल ड्रिल करते तो बहुत सारे सर वो बहुत सारा पानी पहले बाहर निकालते भी है हमारे घर में जो घर हमारे घर में जो बोरवेल से उनका रेंज रहता है 90 और 50 टू 1 टू मैक्सिमम 350 स्क्वायर 350 फीट बट इनका जो ड्रिलिंग मशीन रहता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वाला इट कैन गो अबव 200 मीटर 200 फीट 200 ओके मोर देन दैट आल्सो ओके 2000 आल्सो इट कैन गो इट डिपेंड्स ऑन द क्वालिटी इस तरीके से वो लोग पता करते हैं नाउडेज वी आर गेटिंग इट थ्रू द रेडिएशंस एंड डिपॉजिट्स एंड उसके आजू बाजू ही फिर देते हैं सो पेट्रोलियम आई एक्सप्लेन दैट डे आल्सो कि जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स वो मर गए थे एंड जमीन में वो हो गए दब गए लेयर्स बाय लेयर्स फाउंडेशन वाज देयर एंड देन ड्यू टू हाई प्रेशर एंड हाई टेम्परेचर बट ड्यूरिंग दैट पीरियड ऑफ टाइम देयर वाज एब्सेंस ऑफ एयर कैन यू टेल मी व्हाई देयर वाज एब्सेंस ऑफ एयर Anshika, just wait. Anshika. Sir, repeat your question. Why there was absence of air during that period of time? Yes, sir. Beta, answer it. Why there was absence of air? Why you feel there was absence of air during that period of time? Sir, because of the evaporation and the main thing of that. Okay. Okay. Any other than that? Any other than that? Anjali. Ashi. Because the soil was compact. Okay, soil was compact. Okay. Two good points over there. Good. I'm happy for what you tried. Now see, मुझे एक बात बताओ. Millions of years ago, वहाँ पे जो animals थे, वो उस जमाने में कौन से animals थे आपको पता है? Dinosaurs थे, you know? इतना ज्यादा चेंजेस है उसके बाद लिविंग बींग्स धीरे धीरे अडैप्टेबिलिटी होने लगी दैट्स व्हाई इट इज सेड दैट ड्यूरिंग दैट पीरियड ऑफ टाइम द एटमॉस्फेरिक प्रेशर एंड द एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन CO2 लेवल वाज डिफरेंट ड्यूरिंग दैट पीरियड ऑफ टाइम See, yes, sir, बहुत ज़्यादा if you go to a place where there is a lots of pollution, क्या आप ऑक्सीजन ले पाओगे ठीक से? No, sir. ऑक्सीजन का कि CO2 गैसेस ज़्यादा है या दादर गैसेस ज़्यादा है? सिद्धि, what happened? इसका मतलब वहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा है कि अलग अलग गैसेस ज़्यादा है? सर, अलग अलग गैसेस ज़्यादा है because of the carbon dioxide. Sir, because of the most pollutions and they prefer only one
car at a time. That's why they don't prefer public. सब वो जब कोई भी पत्थर या फिर कोई चीज को भी मैंने सुना है वो मेरे पापा एक्चुअली वॉक करते हैं वहाँ पे ओवरमैन पे तो सर वहाँ पे मैंने सुना है कि वो जब भी कोई बड़े अमाउंट या कोल को हटाते हैं तो उसके पीछे से बहुत सारी यानी पॉइजनस गैस भी गैस आते हैं निकलती है साथ ही साथ और वो सर और सर वो चूहे उसे यानी एज अ वो भी कंज्यूम करते हैं इट इज यूजफुल फॉर देम Yes, sir. So, वो consume करते हैं as their food. Sir, if I'm not wrong, तो वो आपने जैसे बताया था कि ये सब कुछ जो होता है वो कार्बन का ही होता है तो वो कार्बन और उसे वो फिर डिपॉजिट करने में भी वो जो बैक्टीरिया होंगे जो माइक्रोस्कोपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए वो उसे डिपॉजिट करते हुए शायद वो हार्मफुल गैसेस रिलीज करते हैं इसलिए वो वहां पे सांस नहीं ले जा सकते होंगे ये भी पॉइंट बोल सकते हैं इट्स अ गुड पॉइंट वी कैन ऑल्सो एट दिस पॉइंट लेकिन एक ना एक क्वेश्चन है एब्सेंस ऑफ एयर इट्स नॉट सी लैक ऑफ ऑक्सीजन इज डिफरेंट एंड एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन इज डिफरेंट लैक ऑफ ऑक्सीजन मीन्स थोड़ी देर के लिए एब्सेंस रहेगा मतलब आएगा नहीं लेकिन एब्सेंस मीन्स कंप्लीट एब्सेंस सो आई एम गिविंग ए क्वेश्चन कि मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो वाई देर वॉज एब्सेंस ऑफ एयर जस्ट यू फाइंड दैट क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर ओके पेट्रोलियम पेट्रोलियम इज अ डार्क ऑयली लिक्विड कैन यू टेल मी The other types of petroleum, can you see petrol, diesel, petrol, diesel, sir, petrol, diesel. crude oil, Vaseline, crude oil, Vaseline. Okay, अगर मेरे घर पे साइकिल है and साइकिल में जंग लग गया तो हम इनमें से कौन सी चीज यूज करेंगे पेट्रोल डीजल अच्छा मुझे बताओ मैक्सिमम कार्स व्हाई दे डोंट रन ऑन डीजल व्हाई दे रन ऑन पेट्रोल ओनली सर बिकॉज़ पेट्रोल हैज मोर एफिशिएंसी यस यस सर बिकॉज़ डीजल इज मोर रिफाइनड यस एंड डीजल आल्सो प्रोड्यूस पोल्यूटेंट्स इन कंपेयर टू पेट्रोल दैट्स द रीजन गुड यस दिस इज द कैलोरीफिक वैल्यू इज हाई बट सर व्हाई मोस्ट ऑफ द ड्रग्स रन ऑन डीजल सर Because petrol is not efficient. No. Also, there is a reason behind the engines. जो see Fast and Furious आपने movie देखे होंगे तो वो जो Tom who's actor. Yes, Dom Toretto. क्या करते हैं वो लोग engines चोरी करते हैं वो लोग अपने bike अपने cars में लगाते racing के लिए. Engines play an important role. Engines का जो लगते हैं trucks में ताकि वो heavy vehicles को खींच सके and और उनको डीजल इसलिए टू व्हीलर्स में तो हम लोग पेट्रोल के हिसाब से वो इंजन बनाया गया इट डिपेंड्स ऑन द इंजन्स बिकॉज यू कैन सी द कार्स सम ऑफ द कार्स पहले डीजल पे रन करते थे अभी पेट्रोल पे रन करते हैं उनका इंजन में मॉडिफिकेशन कर रहे हो इसलिए ये रीजन है ओके सर यस सर एंड सर इसलिए इस पे कोई प्रॉब्लम भी नहीं होता है कि हम डीजल की जगह थोड़ा सा कोई पेट्रोल भी डाल दिए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है पेट्रोल के जो व्हीकल्स है वो ज्यादा स्मूथली चल मतलब जो व्हीकल्स है उनमें ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती एज कम्पेयर टू डीजल व्हीकल्स यस एंड समवन आस्क यू व्हाई केरोसिन इज नॉट यूज्ड यू नो क्यों केरोसिन यूज नहीं करते केरोसिन आल्सो पेट्रोलियम पेट्रोलियम बहुत उसका बहुत हाई है कैलोरीफिक वैल्यू वेरी गुड Having a high calorific value, it can give more amount of polluting gases in the atmosphere. Acha, see, similarly, for subtraction of petroleum, means I should get petrol, different diesel, lubricating oil, paraffin wax. So there is a refinery. Sir, kerosene is also used to kill mosquitoes, sir. Acha, okay. So, sprinkle karte taki mosquitoes ka wo na ho. Yes, sir, production. Our petrol and normal petrol mein farak kya hai, beta? Power petrol is little bit costlier than normal petrol. What is the difference? It is the difference of that the chemical formulas. See, if I use milk main leta hu. You know cow and jo hum log ka gaay and bhais rehta hai usko milk alag alag rehta hai. And similarly camels ka bhi. To unko jo rehta hai wo rehta hai. What I'm not getting the terminology. Kitna gaada rehta hai wo na waisa rehta hai. उसको थोड़ा जलने में थोड़ा टाइम लगता है मतलब थोड़ा जैसे पेट्रोल मैंने इतू सा लिया नॉर्मल पेट्रोल एंड ये वाला मेरा पावर पेट्रोल है
तो पावर पेट्रोल को मैं जलाऊंगा ना तो थोड़ा धीरे धीरे जलता है, एंड जो नॉर्मल पेट्रोल है जल्दी जल के खत्म हो जाएगा. यस सर. एंड सर डीजल में भी सेम प्रॉब्लम है कि उसको वो थोड़ा ज्यादा थिकर है पेट्रोल से. सर कैन आई आस्क व्हाई पेट्रोल एंड डीजल आर थिक? दे व्हाई पेट्रोल एंड डीजल आर थिक थिक इन कंडेंसेटिंग. सी उससे ज्यादा पतला नहीं कर सकते उसको. अगर उससे ज्यादा पतला करेंगे तो इंजन सपोर्ट नहीं करेगा एंड वो ठीक से जल नहीं पाएगा. जब ठीक से जल नहीं पाएगा इंजन विल नॉट वर्क. इंजन विल नॉट वर्क देन व्हीकल विल नॉट रन. दैट्स व्हाई उनका डेंसिटी का फर्क आता है. एंड सर कहीं वो बहुत कम थिनर हो गए तो सर वो थोड़ी सी थोड़ी इससे भी यानी वो थोड़ी सी थोड़ी हीट भी एब्जॉर्ब करके एब्जॉर्ब कर लेंगे. हो सकता है ठीक से जल नहीं पाएंगे वो ठीक से जल नहीं. सो नेचुरल ग्रास इज द टॉपिक. नेक्स्ट इन नेक्स्ट क्लास विल बी कंप्लीटिंग इट. So, in next class, we'll be having a discussion regarding the question bank of the last topic. What are the last, which is the topic coming in exam? Sir, first chapter. First chapter is coming in periodics. Only chapter number 6. What is the name of the chapter? Synthetic fibers and plastics. So, be prepared for that. I'll take a small test also, a revision also, and we'll discuss about some questions of question from the course, some questions of question bank also. आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा था ना सर. आई गॉट द आंसर. व्हिच वन? थैंक यू जस्ट शो मी अ थम्स अप इफ यू आर लीविंग द क्लास. यस सर. आपने पूछा था ना कि व्हाई एस्ट्रोनॉट्स लीव्स फॉर हाउ मच टाइम दे लीव इन स्पेस और इन स्पेसशिप. सर दे लिव फॉर ओनली 6 months बिकॉज सर कि उससे ज़्यादा रहेंगे तो स्पेस से अडाप्टिव हो जाएंगे तो फिर उन्हें थोड़ी फिर वो अर्थ के लिए यानी कैपेबल नहीं हो पाएंगे. फिर उसका जो हाई प्रेशर है वो झेल नहीं पाएंगे. वेरी गुड. कहाँ से पता किया बेटा? गुड. नो सर ये मैंने पहले पढ़ा भी था ना तो सर उससे थोड़ा बहुत आइडिया लगा लगा के मैंने थ्योरी बनाई. थैंक यू. हैव अ नाइस डे बेटा. या बेटा जो स्पेस में काम कर सकते हैं सिग्नल भेजने के लिए. बट उसमें प्रॉब्लम है कि सिग्नल धीरे धीरे जाते हैं एकदम से नहीं आते. सर इफ आई एम नॉट रॉन्ग कोल आर ऑफ 4 टाइप्स. एंथ्रासाइट लिगनाइट बिटुमिनस एंथ्रासाइट लिगनाइट एंड बिटुमिनस एंड सब बिटुमिनस. एंथ्रासाइट बिटुमिनस लिगनाइट एंड वन इज बर्मो इज देयर. सर पीट लिगनाइट सर सब बिटुमिनस सर सब बिटुमिनस सब बिटुमिनस सब बिटुमिनस. व्हिच वन इज द व्हिच इज आई व्हिच वन इज मींस वी कैन से इट्स यूजफुल better. Sir, anthracite is the most good quality of coal but not found in India fortunately. Yes. Yeah. In not you know in Nagpur which kind of coal is found? Sir, mostly lignite. Lignite. It's known as lignite. Quality. Before quality because we are having a poor quality of coal in Nagpur. Thank you. Have a great day, Ed. Thank you. Bye, sir. Have a good day. Excuse me, sir. Thank you, sir. Have a nice day. Excuse me, sir. Yes, Siddhi. So you can add me in chemistry group. Who's this? Siddhi. आपको मैंने लिंक दिया था ना बेटा. अच्छा. No. Do you have any friend in 8B or 8C? Yes. I'll forward her. Okay. Forward thank you. Okay. Thank you so much, बेटा. Thank you. Bye, sir. Bye, bye. Excuse me, bye, sir. हाँ Ronali, पूछो question पूछो. सर कैन यू कंटिन्यू वो आप वो कुछ तो भी बोल रहे थे पावरफुल पेट्रोलियम एंड वो उसके बारे में वो आप थोड़ा बता सकते हैं. पावरफुल पेट्रोल एंड नॉर्मल पेट्रोल क्या रहता है मोनाली? सी एक कैमल मिल्क होता है एक हम लोग का नॉर्मल मिल्क होता है. सो हम लोग कैमल मिल्क को क्यों प्रेफर करते हैं? क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा प्रोटीनियस है. प्रोटीन ज्यादा रहता है उसमें. प्रोटीन लेवल ज्यादा रहता है एज कम्पेयर टू नॉर्मल जो काऊ का रहता है. सिमिलरली जो नॉर्मल पेट्रोल एंड पावर पेट्रोल में फर्क है. पावर पेट्रोल क्या रहता है? थोड़ा ज्यादा थिक रहता है एज कम्पेयर टू नॉर्मल पेट्रोल और वो जलने में ज्यादा टाइम लगाता है. अब वो धीरे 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 जलता है लेकिन जो नॉर्मल पेट्रोल वो एकदम से जल जाता है. इसलिए लोग भले ही पावर पेट्रोल को प्रेफर नहीं करते क्योंकि कॉस्टली है. ये रीजन है लेकिन उसके पीछे वही रीजन है कि हम लोग वी शुड फॉलो पावर पेट्रोल. ये रीजन है.
So, sir, will power petrol give more mileage? More mileage? I'm not having any idea related to it, but I can tell you in the next class regarding it. Sir, why don't we use the biogas for running our vehicles? We don't use biogas for running our vehicles because we don't have the proper technology or proper manufacturing units which can prepare a proper unit through which we can do all the things. हमारे पास वैसे सोर्सेस नहीं है ना, टेक्नोलॉजीज नहीं है लेकिन फिर सी रेन वाटर हार्वेस्टिंग आई टोल्ड यू, आपने इतने सालों से पढ़े लेकिन आपके मम्मी डैडी आपने किसी ने रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में सोचा हमें इम्प्लीमेंट करना चाहिए घर पे? नो सर, वी स्टडीड अबाउट प्लास्टिक इन द फोर्थ ग्रेड एंड फिफ्थ ग्रेड, स्टिल वी यूज प्लास्टिक टुडे इन एवरीडे मूवमेंट, एवरी मूवमेंट. सो वी आर नॉट डूइंग प्रैक्टिकल थिंग्स, दैट्स द थियरी, दैट्स व्हाई हम लोग को भी इफ वी डेवलप्ड एंड मॉडिफाइड सो बायोगैस इज लेस कॉस्टली. एजुकेशन इन द रूरल एरिया, दैट इज रीजन, एवरी वन प्लेस फॉर मनी, दे डोंट वांट द सोशल वर्क, दैट्स द रीजन. Okay. Yes, okay. Nowadays solar car or solar vehicle are too costly even. So we can't think about that. Really, it's a one-time investment. Yeah, it matters a lot for a middle-class family or poor family, but it doesn't matter for a rich family. But I haven't seen any of the rich families having been adapting to the technology. Because you need to break the old tradition rules. We need to update ourselves always. Okay? Yes, sir. Thank you. It's like buying socks off others. No one tries. You become an IS officer and then you distribute solar to each and every student of a school then. No sir, I won't be IS officer. Okay sir, bye. Bye, thank you. Have a nice day. Bye sir, have a nice day. Thank you. Bye sir.